नमस्कार दोस्तों, अश्रुति इलेक्ट्रिक सेल्स एंड सर्विस चैनल में मैं सिद्धू जायसवाल आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे पास देखिए एक जुक्की मोटर आया हुआ है। ये चलता है तो आवाज़ करता है, एकदम खड़क खुड़क आवाज़ करता है। ये आपको दिखा रहा हूँ नीचे करके, देखिए आपको आवाज़ आएगा। ये देखिए आवाज़ कैसा आ रहा है। देखिए दोस्तों, अभी हम इसको खोल के चेक करेंगे इसमें क्या हुआ है। पता भी नहीं, हमने खोल के देखा हुआ नहीं है कि इसमें क्या हुआ क्या नहीं हुआ है। तो मैं इसको खोल रहा हूँ। सबसे पहले जो पीछे का दो स्क्रू रहते हैं साइड में पीछे कवर पे, वो हम दो स्क्रू खोलेंगे। फिर अंदर हम देखेंगे इसमें क्या हुआ है, बेरिंग गया है क्या और कुछ ख़राब है, वो खोल के चेक करने मालूम पड़ेगा। देखिए मैं दोनों स्क्रू खोल रहा हूँ, एक स्क्रू खोल दिया, दूसरा भी खोल रहा हूँ। हाँ देखिए दोस्तों, हमने खोल दिया पीछे कवर। सबसे पहले दोस्तों अपना कनेक्शन निकालेंगे। दोस्तों कनेक्शन इसका एकदम बेहद आसान है। एक तरह समझो आप सीलिंग फैन कनेक्शन करते हैं, सेम उसी तरह कनेक्शन है। बहुत सिंपल है, एकदम आसान है। रेड और ब्लैक कॉमन आप देख रहे होंगे, और ब्लैक एक कैपेसिटर को और रेड एक कैपेसिटर, यानी कि रनिंग एक कैपेसिटर को, स्टार्टिंग एक कैपेसिटर को। तो सबसे पहले मैं वायर निकाल दे रहा हूँ। देखिए वायर निकालने के बाद में हम मोटर खोलेंगे, आपको दिखाएंगे कैसे कैसे क्या क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, हम चेक करेंगे तो मालूम पड़ जाए खुद ही। हाँ दोस्तों देखिए, हमने कैपेसिटर निकाल दिया है और सारा सामान उसके अंदर हम सब रख देंगे साथ में, ताकि हमारा सामान गुम ना हो। अब दोस्तों आगे से हम खोलेंगे स्क्रू। दोस्तों आगे 3 स्क्रू रहता है साइड में, हम 3 स्क्रू निकाल देंगे। दोस्तों देखिए मैं इसको मार्किंग कर रहा हूँ। मार्किंग करने दोस्तों हमेशा ये फ़ायदा होता है कि आपको कुछ देखना रखना नहीं है, बस सीधा मार्किंग देखा और लगा दिया। इससे क्या होगा, आपको कोई टेंशन नहीं होता, कुछ ढूंढना कुछ समझने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो एक तरीका है दोस्तों ये सब अपने काम को आसान बनाने का। काम को दोस्तों एक सिस्टम रखने का, उससे क्या वो होता है, हमसे गलती नहीं होती है और हम परेशान भी नहीं होते हैं काम करने में। तो मेरा तो सिस्टम दोस्तों, हमेशा मैं अपने काम को आसान करने का तरीका ढूंढते रहता हूँ कि काम को आसान और जल्दी कैसे किया जाए। क्योंकि मेरे पास काम बहुत ज़्यादा रहता है, एक काम में अगर घंटों हम लगा दिए तो फिर ग्राहक काम नहीं होता, ग्राहक चिल्लम चिल्ली करने लगता है। इसके लिए हमेशा कोशिश करता हूँ कि काम जल्द से जल्द हो और आसानी से हो और काम एकदम अच्छा हो। इसलिए हमेशा नया नया तरीका ढूंढते रहता हूँ काम करने का। दोस्तों देखिए हमारा एक हमने निकाल दिया वो। दोस्तों हमारा लगता है बेरिंग सही है, इसका जो व्हील है पुल्ली ये ढीला दिख रहा है दोस्तों। हाँ देखिए दोस्तों प्ले है। अब मैं इसको व्हील खोल के चेक करता हूँ। एक बार व्हील पूरा खोल लेंगे, फिर मोटर चला के चेक करेंगे तो पता चल जाएगा व्हील ढीला है इसके लिए आवाज़ कर रहा था, या फिर बेरिंग गया है। अगर फिर बेरिंग गया होगा तो हम बेरिंग डाल देंगे, बेरिंग नहीं गया होगा तो व्हील को टाइट कर देंगे और हम फिट कर देंगे। दोस्तों हमेशा अपने पास काम को भी आए, कोई भी काम आए तो हमेशा कोशिश करें कि जितना काम है उतना ही काम करें, ऐसा नहीं कि खोल खाल के फेंक दें। देखिए दोस्तों व्हील निकाल रहा हूँ मैं। देखिए मैंने व्हील निकाल दिया। हाँ दोस्तों हमारा लगता है कि बेरिंग सही है, बेरिंग आवाज़ नहीं कर रहा थोड़ा भी। एक बार दोस्तों फिर से कनेक्शन करके और हम चला के चेक करेंगे। अगर आवाज़ नहीं आ रहा है तो समझिए हमारा बेरिंग टन है, फिर हमें खाली व्हील को टाइट कर देना होगा बस। चलो हाँ दोस्तों देखिए मैं चला रहा हूँ और दोस्तों आवाज़ भी नहीं आ रहा है, मतलब कि हमारा बेरिंग एकदम सही है, बेरिंग में कोई दिक्कत नहीं है। खाली हमारा जो व्हील है पुल्ली ये ढीला था,
इसके लिए आवाज़ कर रहा था दोस्तों। अब दोस्तों हम इसकी सफाई करेंगे क्योंकि अंदर बहुत ज़्यादा कचरा है, धूल मिट्टी जमा हुआ है। देखिए मैं ब्रश से साफ कर रहा हूँ। दोस्तों हमने काम बोला आपको बार बार कि काम कोई भी करे दोस्तों, हमेशा काम एकदम साफ सुथरा रखें, गंदगी ना रहे। दोस्तों मट्टी पे ज़्यादा निकल रहा है, देखते साफ करता हूँ। दोस्तों मट्टी पे ज़्यादा है, लगता है कि इसको ब्लोअर मारना पड़ेगा दोस्तों। देखिए साफ करता हूँ, मगर हो गया तो ठीक है। इसे ब्लोअर से हवा मार देंगे, सब साफ हो जाएगा। हाँ दोस्तों अंदर बहुत सारा कचरा है। क्या होता है, सिलाई मशीन का मोटर था, जो कि मोटर होता है सिलाई मशीन, उसका मोटर दोस्तों। इसके लिए इसमें धागे का बारीक बारीक जो होता है उस आगे भर जाता है और कपड़े का बुक्का भर जाता है। दोस्तों देखिए हमने साफ़ कर दिया है। हमने वीडियो को थोड़ा 5 मिनट के रुकाया था और हमने इसको ब्लोअर से हवा मार दिया, एकदम चकाचक हो चुका है। देखिए अब दोस्तों एक बार हम फिट करके देखते हैं। देखिए मैं लॉक लगा रहा हूँ दोस्तों, इसके अंदर लॉक रहता है बिल के अंदर। लॉक लगाना ना भूलें, अगर बिना लॉक का आपने फिटिंग किया तो ये आपका सिलाई मशीन चल नहीं सकेगा, लोड नहीं संभाल पाएगा ये। इसके लिए लॉक लगाना कंपलसरी है, लॉक जरूर लगाएं। देखिए मैं लॉक लगा दिया हूँ और अभी नट टाइट कर रहा हूँ। नट को दोस्तों जब फुल टाइट करना है ताकि दोबारा लूज होने का संभावना ना रहे। देखिए इससे पहले कभी लगता कहीं रिपेयरिंग में गया था और ये लोग टाइट नहीं किए थे, इसी कारण से मोटर में दिक्कत हो रही थी और आवाज़ कर रहा था, हमारा ग्राहक परेशान हो रहा था। इसके दोस्तों एकदम फुल टाइट करें, बिना दिखाएं कोई चीज़ पैक न करें। हाँ दोस्तों देखिए टाइट करने के लिए मैं एक स्क्रावर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। टाइट कर दिया दोस्तों, हमारा फुल टाइट हो चुका है ये। टाइट तो कर दिया दोस्तों और आवाज़ भी नहीं आ रहा है। अभी दोस्तों हम आगे का फ्रंट कवर लगाएंगे। फ्रंट कवर लगाने से पहले हमारा देखिए लाइनर है, आगे आगे वाले व्हील को लॉक करने के लिए। लाइनर हमारा उखड़ गया है तो हम लाइनर को चिपकाने वाले हैं। हाँ देखिए दोस्तों मैं इसको लगा रहा हूँ और अभी चिपका दूंगा। हाँ देखिए दोस्तों मैं इसको चिपका रहा हूँ फिर किक से। दोस्तों चिपका अच्छे तरीके से, इससे क्या होगा फिर दोबारा निकलेगा नहीं है, इसलिए एकदम मस्त टन चिपका देता हूँ ताकि दोबारा निकलने का संभावना न रहे। देखिए दोस्तों मैंने चिपका दिया है। अब इसको दोस्तों हम फिटिंग करेंगे। दोस्तों फिटिंग करना है, कुछ देखना नहीं है, बस सीधा सीधा आपको वो मार्किंग देख के लगा देना है। देखिए दोस्तों हमने मार्किंग देख के लगा दिया, आप देख पा रहे होंगे। आपको भी इस तरह से मार्किंग देख के लगा देना है। देखिए मैं फटाफट ऐड कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए, इसलिए मैं फटाफट ऐड कर रहा हूँ। दोस्तों हमारे चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम इस तरह के बहुत सारे वीडियो बनाने वाले हैं ताकि आप लोग आराम से सीख सकें और अपने जीवन में तरक्की कर सकें। हाँ देखिए दोस्तों हमारा मोटर एकदम फ्री है, एकदम फ्री घूम रहा है, ब्रेक भी काम कर रहा है। हाँ दोस्तों फिर से मैं एक बार कनेक्शन कर देता हूँ और चला के चेक करता हूँ कि व्हील लगाने के बाद आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
हाँ दोस्तों देखिए, मैं इसे कनेक्शन कर दे रहा हूँ। कनेक्शन करके चला के चेक करेंगे कि हमारा मोटर आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है। हमने बिल टाइट कर दिया है, इसलिए एक बार फिर चेक करेंगे। देखिए मैं इसको टेप भी मार रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि हमारा मोटर अब आवाज़ करेगा नहीं। दोस्तों आपको हमेशा सबसे पहले आपको अपने काम पे भरोसा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सबसे पहले आप ही हैं आपके काम को देखने वाले। तो आपको भरोसा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको आपके काम पे भरोसा है तो आप दूसरे को भी भरोसा दिला पाएंगे। इसलिए कोई भी काम करें हमेशा अपने आप को विश्वास जगाए रखें और काम को एकदम ध्यान से करें। ऐसा नहीं कि आप काम कर रहे हैं दुकान में और मन कहीं और चला गया है। ऐसा होता तो क्या होता, हमारा काम अच्छा नहीं हो पाता है। तो इसलिए हमारे जो काम अच्छा नहीं होगा तो हम विश्वास के साथ अपने काम के बारे में बता भी नहीं पाएंगे। इसलिए दोस्तों हमेशा काम एकदम ध्यानपूर्वक करें, एकदम पूरी जिम्मेदारी से करें, फिर आपको विश्वास बढ़ेगा आपके काम के ऊपर, अपने आप के ऊपर। और आपको आपकी तरक्की देने के लिए आपका आत्मविश्वास ही बहुत बड़ी कुंजी है, बहुत बड़ी चाबी है। इसके काम को हमेशा एकदम ध्यानपूर्वक काम करें दोस्तों। देखिए अब मैं थोड़ा मिट्टी से साफ कर दिया। हमें पीछे कवर, हाँ दोस्तों एक बार फिर चला के चेक कर लेते हैं आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है। देखो दोस्तों मेरी आदत है, मैं बार बार चेक करते रहता हूँ ताकि एक काम को बार बार करना ना पड़े। देखिए दोस्तों एक बार मैं फिर से आपको कनेक्शन रिमाइंड करा देता हूँ। कनेक्शन दोस्तों बेहद आसान है। समझो कि आपने सीलिंग फैन कनेक्शन किया हुआ है, एक रनिंग और स्टार्टिंग हमारा बन गया कॉमन। एक बार हमने उसको दिया और एक रनिंग कैपेसिटर का, मतलब एक रनिंग वायर कैपेसिटर को दिया, एक स्टार्टिंग वायर कैपेसिटर को दिया। लेकिन हमने सप्लाई दिया है, देखो एक रनिंग को दिया है और एक कॉमन को दिया है, हमारा जो कोड वायर है। दोस्तों बेहद आसान है, समझिए कि आपने सीलिंग फैन कनेक्शन किया है, इस तरह का है। वेरी सिंपल, वेरी सिंपल। दोस्तों हमने आपसे बार बार कहा है कि आप कोई भी काम करें खोलने के टाइम पे बहुत ध्यानपूर्वक देख लें, क्योंकि अगर खोलते रहे आपने ध्यान से देखा है तो फिटिंग में आपको कोई भी समस्या नहीं हो सकती है। दोस्तों मेरी आदत है, मैं हमेशा जब कोई चीज़ खोलता हूँ तो एकदम ध्यानपूर्वक खोलता हूँ ताकि मुझे कोई समस्या ना हो। दोस्तों आपको मैं आशा करता हूँ कि आप भी मेरा तरीका अपनाएंगे और अपने काम को आसान बनाएंगे। दोस्तों मेरी आदत है कि मेरे पास छोटा बच्चा हो या कोई भी मेरे पास काम सीखने आते हैं तो भगवान ने सभी को एक अच्छाई दी हुई है। मैं हमेशा, छोटा बच्चा हो या कोई भी हो, हमेशा मेरा सीखने का काम चालू रहता है। अगर मान लीजिए दोस्तों आपने कोई कमेंट किया, मुझे अच्छा लगा तो मुझसे भी सीखने की कोशिश करूँगा। इस तरह मेरी आदत है, मैं सीखने की भूख कम नहीं होती है, हमेशा सीखने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि सीखने से ज्ञान जो भी आपको पास आएगा या है हमेशा आपके लिए उपयोगी ही रहेगा, नुकसानदायक नहीं रहेगा। दोस्तों देखिए हमारा मोटर रेडी हो चुका है। ये पीछे के 2 स्विच ऐड करते हैं, बस हमारा मोटर रेडी है। अब एक बार चेक कर दिखा देंगे आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है, फाइनल चेकअप। हाँ दोस्तों हमारा, हमने इसको एक टाइट कर दिया, दूसरा टाइट कर रहा हूँ मैं। हाँ दोस्तों देखिए अब मैं चेक करने जा रहा हूँ। दोस्तों देखिए आपको आवाज़ आ रहा होगा ये। दोस्तों देखिए हमारा आगे भी देखिए एकदम स्मूथ चल रहा है, कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। हमारा ब्रेक भी काम कर रहा है सही से। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें। दोस्तों आपने हमारा वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।